तो ये देखो बच्चों, यहाँ पर तो ट्रैक्टर है। और देखो यहाँ पर भी ट्रैक्टर। और देखो यहाँ पर भी। और यहाँ पर भी। देखो बच्चों, ट्रैक्टर आए हुए हैं। और देखो सभी ट्रैक्टर बच्चों हरे कलर के हैं। अरे वाह। और ये देखो बच्चों, ट्रैक्टर के आगे यहाँ पर फावला रखा हुआ है। और ये देखो यहाँ पर सफेद मिट्टी। और देखो बच्चों, यहाँ पर भी फावला। और देखो सफेद मिट्टी का ढेर। अरे वाह। देखो बच्चों, यहाँ पर भी फावला। और देखो सफेद मिट्टी का ढेर है। और फावला और सफेद मिट्टी का ढेर। अरे वाह। देखो बच्चों, देख रहे हो ना, सफेद मिट्टी का ढेर रखा हुआ है यहाँ पर। और फावला। और देखो बच्चों, यहाँ पर ट्रैक्टर की ट्रॉली ट्रैक्टर की छत पर है। चलो बच्चों, नीचे उतारेंगे और ट्रैक्टर के पीछे जोड़ देंगे इसको। चलो फटाफट से इसको नीचे उतारेंगे और जोड़ दिए बच्चों ट्रॉली को। अब बच्चों फटाफट से हम इसको लेकर आएंगे। चलो ट्रैक्टर। अरे वाह। देखो बच्चों, ये वाला ट्रैक्टर तो आ गया। और देखो फटाफट से इसकी ट्रॉली में सफ़ेद मिट्टी को लोड कर देंगे। चलो फावले की मदद से बच्चों सफ़ेद मिट्टी को लोड करेंगे। ये देखो। अरे वाह। देखो बच्चों, कितने अच्छे से हम इसमें सफ़ेद मिट्टी को लोड कर देते हैं। ये देखो। अरे वाह, बहुत बढ़िया। देखो बच्चों, सफ़ेद मिट्टी को लोड कर दिया हमने तो एकदम बढ़िया से। अब देखो बच्चों, ये वाला ट्रैक्टर यहाँ से लेकर जाएगा सफ़ेद मिट्टी की ट्रॉली को। चलो ट्रैक्टर, जाओ जाओ। अरे वाह बच्चों, ट्रैक्टर यहाँ से चला गया। अब देखो बच्चों, यहाँ पर भी ट्रैक्टर है। चलो इसकी ट्रॉली को बच्चों नीचे उतारेंगे। ये देखो बच्चों, ट्रॉली को उतार दिया हमने और जोड़ दिया ट्रैक्टर के पीछे। चलो लेकर आएंगे इसको भी। ये देखो बच्चों, ट्रैक्टर आ गया है। और देखो फटाफट से इसमें भी सफ़ेद मिट्टी को लोड कर देंगे। अरे वाह। देखो बच्चों, कितने अच्छे से हम इसमें सफ़ेद मिट्टी को लोड कर देते हैं। ये देखो। अरे वाह, बहुत बढ़िया बच्चों, कितने अच्छे से हमने सफ़ेद मिट्टी को लोड कर दिया। अरे वाह। और देखो बच्चों, ये वाला ट्रैक्टर भी यहाँ से लेकर जाएगा सफ़ेद मिट्टी की ट्रॉली को। चलो चलो ट्रैक्टर। अरे वाह बच्चों, ट्रैक्टर यहाँ से चला गया। अब देखो बच्चों, यहाँ पर भी देखो सफ़ेद मिट्टी का ढेर और फावला। और ये देखो, यहाँ पर ट्रैक्टर की छत पर ट्रॉली है। चलो इसको उतारेंगे। अरे वाह। देखो बच्चों, उतार दिया हमने तो। और देखो लेकर आएंगे ट्रैक्टर को। ये देखो बच्चों, ट्रैक्टर भी आ गया है। अब फटाफट से इसकी ट्रॉली में भी बच्चों सफ़ेद मिट्टी को लोड कर देंगे यहाँ से। अरे वाह। देखो बच्चों, सफ़ेद मिट्टी को हम लोड कर देते हैं। ये देखो। अरे वाह, एकदम बढ़िया से बच्चों, हमने तो सफ़ेद मिट्टी को लोड कर दिया। और देखो बच्चों, यहाँ से ये वाला ट्रैक्टर भी जाएगा लेकर सफ़ेद मिट्टी को। चलो बच्चों, जाओ जाओ ट्रैक्टर। अरे वाह। देखो बच्चों, चला गया ट्रैक्टर। अब देखो बच्चों, यहाँ पर भी देखो एक और ट्रैक्टर है। और देखो इसकी ट्रॉली भी ऊपर है। इसको नीचे उतार दिया और जोड़ दिया। चलो ट्रैक्टर, तुम भी आ जाओ। अरे वाह। देखो बच्चों, ये वाला ट्रैक्टर भी आ गया है। और देखो यहाँ पर फावला रखा हुआ है। चलो बच्चों, फावले से हम मिट्टी को भर देंगे। ये देखो, सफ़ेद मिट्टी बच्चों बहुत काम आती है, इसलिए ये सभी ट्रैक्टर अपनी अपनी ट्रॉली में भरकर लेकर जा रहे हैं। ये देखो। अरे वाह। देखो बच्चों, भर दिया हमने इसमें। और देखो बच्चों, ये वाला ट्रैक्टर भी यहाँ से लेकर जाएगा सफ़ेद मिट्टी को। चलो चलो। अरे वाह। देखो बच्चों, सभी ट्रैक्टर चले गए। तो बच्चों, मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय।